पटना से खबर है, जहां भारी बारिश में भीगकर जाम छुड़ा रहे यातायात पुलिस के सिपाही अशोक कुमार को एटीएस के डीआईजी विकास वैभव ने मंगलवार को सम्मानित किया। दरअसल डीआईजी विकास वैभव लंच के समय में अपने दफ्तर से घर की ओर जा रहे थे। उस वक्त तेज बारिश हो रही थी। इसी बीच अनीसाबाद गोलंबर के समीप उनकी नज़र एक सिपाही पर पड़ी। सिपाही अपनी बाइक से घूम कर जाम छुड़ा रहा था। उसे बारिश में भीगने की परवाह नहीं थी। डीआईजी विकास वैभव काफ़ी देर तक सिपाही की कर्तव्य निष्ठा को देखते रहे और सिपाही को 2500 का रिवार्ड के साथ प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया। डीआईजी विकास वैभव बिहार पुलिस के आन बान शान कहलाते हैं। यूथ के सुपर हीरो माने जाते हैं।